बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बनाएंगे दूध वाली सेवइयाँ। सेवइयाँ बनाने के लिए हमें ज़रूरत होगी 1.5 पाव चीनी, आधा किलो दूध, गरी, किशमिश और इलायची। देगची में हमने 1 गिलास पानी डाल लिया। अब पानी उबल रहा है। उबलते पानी में हम सेवइयाँ डालेंगे। अब हम इसमें आधा किलो दूध डालेंगे। अब हम इसमें इलायची डालेंगे, गरी और किशमिश डालेंगे। अब हम इसमें चीनी डालेंगे। इसे हम 10 मिनट तक पकाएंगे। इसे 10 मिनट हो चुके हैं। अब दूध वाली सेवइयाँ तैयार हो चुकी हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।